सिम्बा देखो लच्छा का वेट कर रहा है। लच्छा है वहाँ पे ब्रेड पकौड़े ले लिए। तो यहाँ पे देखो बाहर निकल के वेट कर रहा है कार से। सिम्बा कहाँ है दीदी? ये और सीख गए तुम? कहाँ है? आ रही दीदी आ रही है अभी। आ गई दीदी। छोड़ने के लिए तो बिल्कुल नहीं, दीदी अपने लिए ठूसने के लिए लाई है। नहीं चलो तेरे लिए लाई। सिम्बी भी खाएगा ना? बाहर दो कैसे निकल गए कार से। बस चल अंदर, मैं भी अंदर ही आ रही हूँ।